दोस्तों, वेलकम बैक टू हम दो हमारे दो जूनी टी व्लॉग्स। और मेरी मम्मी आज इडली बना रही है मेरे लिए और ब्रेकफास्ट के लिए और कोकोनट का चटनी। सो आप लोग ये रेसिपी को देखना और आप लोग पकाइएगा। और बट ये ना बहुत ज़्यादा टेस्टी रेसिपी गाइस, आप लोग प्लीज़ कमेंट करना आप लोग को ये कैसा लगा, कैसा था, टेस्ट का था। और शेयर, लाइक एंड सब्सक्राइब बिल्कुल करिएगा। और गाइस मेरी मम्मी ना आप लोगों के साथ डोसा भी शेयर करेगी, तो फिर आप लोग ये इसको ये लास्ट तक का ये वीडियो को ज़रूर देखिएगा। तब आप लोग को डोसा बनते हुए, डोसा इडली चटनी बनते हुए आप देख सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो फिर लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब बिल्कुल करिएगा।